बढ़िया भाई बहन तो थोड़े के लगने पाते पाऊंगा ये थोड़े मात्रा का दाम कम आ ये कोई इस तरह का प्रति घर पा वो जिस तरह पहला बच्ची एक अच्छी तो बैठ लग जाए 1000 रुपए की दिहाड़ी जी बूट का साड़ी इसी कर ली वाले पहले एक साइड टंका ला फिर छेद लेंगे अंदर पराली पड़ी है देख लिए आजू ठीक बैठी है क्या कर पाना बहुत सही स्प्लेंडर हेलो कौन सा मॉडल आया हो भाई साहब कितना पड़ेगा टंका लाते आए हो रोहित के तो मैं थले पड़ गया तो पक्का गया देखे क्या आओ डॉक्टर साहब फिर कौन ये तो स्टूडियो पत्तियां लगवाया है भी लग रहा आज चल यार काम यार अरे अपने